तो गाइस तुम इस लीचर से मिलो। इस गलीच को तो तुम जानते ही होंगे। हाँ ये वही है जिसे मैंने पहले भी रोस्ट किया था यार, लेकिन उससे मेरा मन नहीं भरा। तो चलो फिर इसकी और एक बार खिलसा देते हैं। गरुड़ा को मारने के लिए एक रॉकी पैदा किया, तो इस रॉकी को मारने के लिए एक और रॉकी पैदा नहीं कर सकते क्या? मेरे बाप की कसम किसी से भी नहीं होगा। वन एंड ओनली पीस। एकदम सही कहा तूने गलीच। तेरे जैसे पोलियो के मरीज कहाँ मिलेंगे आजकल। अबे साले, अरे मैं गुंडा हूँ और गुंडा मेरा धर्म है, और शरीर देख के हल्के में ले रहा बेटे, ये तेरा भरम है क्या हल्के में? ना भाई हम तो ना ले रहे तुझे हल्के में, लेकिन मेरे अंदर का शैतान तुझे ले रहा हल्के में। और मेरे अंदर का शैतान मुझे कह रहा है कि मालिक मैं बाहर आऊं, इस गलीच को 2 गाली देना है।